Assalamu alaikum students. I hope you're doing are fine. Welcome back to your online science class. Today's our topic is waveforms और उसमें हम पढ़ेंगे amplitude and audible frequency range. Amplitude क्या है? The maximum pressure change in the medium is the amplitude of a sound wave. It is denoted by A. एक वेव के अंदर उसकी वाइब्रेशन कितना हाई डिस्टेंस कवर करती है या कितना प्रेशर उसके कंप्रेशंस में कितना प्रेशर बनता है उसको कहते हैं एम्पलीट्यूड। आप देख सकते हैं पिक्चर में स्टूडेंट्स कि जो हाईएस्ट पॉइंट है उस तक का डिस्टेंस एम्पलीट्यूड है क्रस्ट या ट्रफ के अकॉर्डिंग अगर हम देखें। और इसी तरह से कंप्रेशंस और रेयरफैक्शंस में अगर हम देखें तो कंप्रेशन में कितना प्रेशर बना है या रेयरफैक्शन में कितना स्पेस है पार्टिकल्स के बीच में, इसको हम कहते हैं, उस डिस्टेंस को हम कहते हैं एम्पलीट्यूड। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज। ऑडिबल मीन्स जो सुनने के लायक हो या जो सुना जा सके। द वर्ड ऑडिबल मीन्स कैन बी हर्ड। Audible frequency range refers to those frequencies of sound waves which humans can hear. Audible frequency range उन फ्रिक्वेंसीज़ की तरफ इशारा करती है जो कि इंसानी कान आसानी से सुन सकते हैं। दिस रेंज लाइज बिटवीन 20 हर्ट्ज टू 20,000 हर्ट्ज। हमारे कान 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक की आवाज़ सुन सकते हैं। हर्ट्ज क्या है? फ्रिक्वेंसी का यूनिट है ये। ना तो हम 20 हर्ट्ज से नीचे वाली कोई आवाज़ सुन सकते हैं और ना ही 20,000 हर्ट्ज से ऊपर वाली। 20,000 हर्ट्ज से ऊपर कोई आवाज़ होगी तो वो हमारे कान के पर्दे ही फाड़ देगी। अदर एनिमल्स मे हैव नैरोअर और वाइडर रेंजेस ऑफ ऑडिबल फ्रिक्वेंसीज, जबकि दूसरे एनिमल्स कुछ ऐसे हैं जो इससे कम फ्रिक्वेंसी वाली आवाज़ें भी सुन सकते हैं या ज़्यादा वाली भी सुन सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल एन एलिफेंट कैन हियर इन द रेंज 17 to 11,000 हर्ट्ज। 17 हर्ट्ज मतलब हमारी मिनिमम ऑडिबल फ्रीक्वेंसी से कम। 17 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी हम नहीं सुन सकते, इंसानी कान नहीं सुन सकते, लेकिन एलिफेंट्स सुन सकते हैं। लेकिन उनकी हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी कम है हमारी निस्बत। हमारी 20,000 है और उनकी 11,000 है। सो इट्स ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज इज़ नैरोअर दैन दैट ऑफ ह्यूमंस। तो इनकी ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज इंसानों की निस्बत कम है। ऑन द अदर हैंड अ कैट्स हियरिंग रेंज इज़ वाइडर दैन दैट ऑफ ह्यूमंस 55 to 77,000 हर्ट्ज। जबकि एक बिल्ली की ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज इंसानों की निस्बत बहुत ज़्यादा है। उनकी है 55 से 77,000 हर्ट्ज और ये बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी रेंज है। नेक्स्ट एक ग्राफ दिया गया है आपकी बुक पर स्टूडेंट्स, आप उस पर मुख्तलिफ एनिमल्स की फ्रीक्वेंसी रेंजेस देख सकते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड। साउंड की कुछ खूबियाँ। साउंड्स कैन बी प्लेजेंट और अनप्लेजेंट। आवाज़ या तो खुशगवार हो सकती है या ना खुशगवार, मतलब कुछ सुनने में अच्छी आवाज़ें होती हैं और कुछ सुनने में बुरी आवाज़ें होती हैं। प्लेजेंट साउंड्स आर टर्म्ड म्यूज़िक व्हाइल अनप्लेजेंट साउंड्स आर क्लासिफाइड एज नॉइस। शोर अनप्लेजेंट साउंड्स हैं, जबकि अच्छी आवाज़ खुशगवार आवाज़ को हम म्यूज़िक कहते हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ साउंड आर दोज प्रॉपर्टीज़ विच डिटर्मिन इट्स क्वालिटी एज प्लेजेंट और अनप्लेजेंट। और साउंड की खूबियाँ ही असल में हमें ये बताती हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है, क्या ये प्लेजेंट है या ये अनप्लेजेंट है। टू ऑफ दीज प्रॉपर्टीज़ पिच एंड लाउडनेस आर वेरी इंपॉर्टेंट। और इनमें से दो खूबियाँ पिच और लाउडनेस बहुत ज़्यादा अहम हैं। दीज प्रॉपर्टीज़ डिपेंड ऑन द मैथमेटिकल क्वांटिटीज़ डिस्क्राइब्ड इन द प्रीवियस सेक्शन। हमने जो पहले कुछ प्रॉपर्टीज़ पढ़ी हैं, एम्पलीट्यूड, वेवलेंथ और इसी तरह से हमने कुछ पढ़ा है फ्रीक्वेंसी, तो ये सब कुछ क्या है, इन्हीं पर डिपेंड करती हैं हमारी कुछ प्रॉपर्टीज़, जिसमें से पहली प्रॉपर्टी है पिच। पिच क्या है? पिच इज़ हाउ हाई और लो अ नोट साउंड्स, मतलब आवाज़ कितनी तेज़ या बारीक है या कितनी भारी और कम है। द पिच ऑफ अ साउंड डिटर्मिन्स हाउ श्रिल और ग्रेव इट इज़। शार्प, श्रिल का मतलब होता है शार्प और ग्रेव का मतलब हैवी, कि एक पिच जो है वो आवाज़ की हमें ये बताती है कि आवाज़ कैसी है, क्या वो भारी है या वो तेज़ और बारीक है।
Pitch of a sound cannot be directly calculated, so we determine it from the sound's frequency. High frequency sounds are called high pitched while low frequency sounds are low pitched. जो pitch है वो हम डायरेक्टली काउंट नहीं कर सकते हैं, इसलिए इसको काउंट करने के लिए या इसको नापने के लिए हम फ्रिक्वेंसी के अकॉर्डिंग इसको देखते हैं। जितनी फ्रिक्वेंसी होगी उतनी ही ज़्यादा उसकी हाई पिच वॉइस होगी और जितनी कम फ्रिक्वेंसी होगी उतनी ही लो पिच वॉइस होगी। टू कंट्रोल द पिच ऑफ अ साउंड वेव वी कंट्रोल द फ्रिक्वेंसी ऑफ अ वाइब्रेटिंग सोर्स। जो चीज़ वाइब्रेट कर रही होती है हम उसको कंट्रोल करके वॉइस की साउंड की पिच कंट्रोल कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट करैक्टरिस्टिक जो है वो लाउडनेस है। एंड लाउडनेस क्या है? लाउडनेस ऑफ अ साउंड डिटरमिन्स इट्स लेवल। ये लाउडनेस साउंड का लेवल डिटरमिन करती है, मतलब वो कितनी ऊंची है। इट डिपेंड्स ऑन द एम्पलीट्यूड ऑफ द साउंड वेव, और ये एम्पलीट्यूड पर डिपेंड करता है। द लार्जर द एम्पलीट्यूड ऑफ द साउंड वेव द लाउडर द साउंड। जितना ज़्यादा एम्पलीट्यूड होगा उतनी ही ज़्यादा लाउडर आवाज़ होगी। Sounds with a small amplitude are characterized as faint sounds. जिन sounds का amplitude कम होता है उन्हें faint sound मतलब हल्की आवाज़ कहा जाता है। Loudness is increased by increasing the area of the vibrating surface. अगर हम एरिया बढ़ा दें जहाँ से आवाज़ प्रोड्यूस हो रही है, वाइब्रेटिंग सरफेस बढ़ा दें, तो लाउडनेस भी बढ़ जाती है। आई होप आज का लेक्चर आपको समझ आया स्टूडेंट्स। अगर इस लेक्चर के हवाले से कोई भी कन्फ्यूजन है तो वो जूम मीटिंग में आप क्लियर कर सकते हैं। अपना काम वर्कशीट पर लाजमी नीटली लिखें और जी सूट पर सेंड करें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।